आज हम दोस्तों साइकिल का पंचर लगाने जा रहे हैं। वो आज आपको दिखाएंगे कैसे लगाते हैं। बंदा कर लेने ये हमारा ट्यूब बाहर आ गया है। ये बाल वीडियो हम फिर चलाएंगे, चेक करेंगे इसमें हवा भर के कि ट्यूब कहीं से पंचर है कि नहीं। आते हैं हवा बाल को थोड़ा ठीक से चेक करना पड़ता है। देख लीजिए कहीं लीकेज तो नहीं है। बाल लीकेज बाल लीकेज बाल आप लोग देख सकते हैं। चलो आगे चेकिंग करते हैं। Oh no. दोस्तों बाल लीकेज है, बाल प्रॉब्लम नो शेट। पंचर नहीं निकला है। टायर को हम फिटिंग करने गए हैं। वो पाचर है। कराए सेटिंग कर दी वधिया बाल पीढ़ी।
इधर दिखा, पिचकारी मार। यही वाला की दूजे ऊपर पत्थर बढ़ गए। हाँ जबकि ये देखो कितनी छोटी सी चीज़ है, इस पे हमें ध्यान रखना पड़ता है, थोड़ा फोकस करना पड़ता है। इसी में से थोड़ा हवा लीकेज हो गई थी आज। मेन पॉइंट है बाल, ये मेन पॉइंट है बाल बीड़ी। तो कितने जा रहा है? अब हमारा साइकिल चलने के लिए रेडी हो गया है।